चलिए सारे लोग तो स्टार्ट कर दिए हैं। अब F2 प्रेस कीजिएगा सभी लोग। F2। हाँ, अब फिर से रीओपन कीजिए उसी फाइल को। और सिंपल एक चीज ध्यान रखना, आराम से गलती होगा बाबू बैक स्पेस का कोशिश कीजिएगा कम प्रयोग करने के लिए, ठीक है? जितना कम प्रयोग कीजिएगा उतना बेहतर रहेगा। एक साथ स्टार्ट कीजिएगा तो आप भी। हाँ, चलिए एक ही साथ। हाँ निशा आप भी। हाँ स्टार्ट कीजिए। हाँ सोनल ध्यान दीजिए। हाँ बैक स्पेस कीजिए। हाँ ठीक है, एक गलती जैसी होगा हम पूरा स्टेप खराब कर देगा, तो ध्यान में रखना। स्टेप गड़बड़ हो गया सुना, अब यहाँ पर क्या है ना सेमीकोलन, उसके लिए घबराना नहीं क्योंकि वहाँ आप लाइव सेशन में जा रहा है वहाँ पर, है ना? सिंपल ये देखना है कि हेडिंग क्या है। हेडिंग एक स्टेप गड़बड़ कर रहा है, सेमीकोलन हेल्प कीजिए, वो सही कर लेगा, फिर से सही कर लेगा जैसे उसको आप टाइप कीजिएगा तो ठीक है। ये SDF स्पेस फिर से सही हो गया, ठीक है? और नहीं अभी हम कंटिन्यू रहेंगे हम लोग, उसके बाद देखते हैं क्या रिजल्ट बनता है। क्या चल रहा था प्रीवियस क्लास में? चलिए बाबू उसी को देखिए।
हाँ, हाँ, ठीक है, फिर हाँ, हाँ, ये देखिए।